सो मैंने सुना आप में से बहुत सारे लोगों को साउंड इफेक्ट ढूंढने में बहुत प्रॉब्लम आ रहा है। सो इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ एक साउंड इफेक्ट पैक, जिसमें आपको इस टाइप के, ऐसे एंड इस टाइप के बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। ये साउंड इफेक्ट्स आपके फेवरेट यूट्यूबर जैसे बीस्ट वॉइस ओवर एंड ट्रिगर्ड इंसान भी अपने वीडियोस में यूज करते हैं। सो अगर आपको ये पैक चाहिए तो डीएम करो और मैं आपको आपका पैक दे दूंगा। सो ये पैक जो है वो पेड है, लेकिन आपके बहुत ही ज्यादा काम में आएगा। वैल्यू फॉर मनी है, ट्रस्ट मी। एंड हाँ, एडिटिंग रुकनी नहीं चाहिए एंड नीचे डीएम कर दो।